नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुशील तिवारी। आप देख रहे हैं एक सहारा न्यूज। दोस्तों, सुबह 10 बजे से लेकर के शाम 4 बजे तक अनुराग यादव के मामले में ग्राम प्रधान आज तहसीलदार कोर्ट के बाहर इंतजार करते रहे। उसके बाद ये होता रहा कि तहसीलदार साहब बैठेंगे, आज फैसला होगा, आज सुनवाई होगी, आज जो फाइनल बहस होनी है उसकी जो प्रक्रिया है वो भी पूरी हो जाएगी और फाइल जो है आदेश में चली जाएगी। लेकिन उसके बाद इंतज़ार करते करते प्रधान अचानक से झल्ला जाते हैं और उसके बाद तहसीलदार कोर्ट में जाके देखते हैं तो तहसीलदार साहब बैठे ही नहीं रहते हैं। फिर इंतज़ार होता है कि तहसीलदार साहब बैठेंगे और एक नंबर पे जो है फाइल लगी है जिस पर बेदखली की कार्रवाई होनी है और बुलडोज़र चलने का जो सबका इंतज़ार है वो इंतज़ार हो सकता है कि आज के डेट में ख़त्म हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। एक बार फिर से उस पूरे मामले में तारीख पड़ जाती है और वो तारीख बहुत लंबी न जा कर के 5 जनवरी को दी जाती है। इस दौरान ग्राम प्रधान ने मीडिया से बात किया। उन्होंने कहा कि मैं लगातार इंतज़ार करता रहा और इसी उम्मीद में मैं हर तारीख को आता हूं कि हो सकता है इस तारीख पर सुनवाई हो जाए, इस तारीख पर यह आदेश हो जाए, इस तारीख पर ये सुनने को मिल जाए कि अब जो लालता का मकान है उस पर बुलडोज़र चलेगा और बुलडोज़र की कार्रवाई जो है तहसीलदार कोर्ट से हो जाएगी। लेकिन अभी तक वो दिन नहीं आ पाया है, अभी तक वो घड़ी नहीं आ पाई है जिसको लोगों का इंतज़ार है कि तहसीलदार कोर्ट से फैसला आएगा और जो अनुराग के हत्यारे हैं उनके घरों पर बुलडोज़र चलेगा। प्रधान ने आज मीडिया से बात करते हुए भावुक हो गए, उनके आंखों में जो है आंसू भी देखे गए। किस तरह से वो अपने बात को जो बोलना चाहते थे वो बात नहीं बता पा रहे थे, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं अपने हिसाब से अब इस पर फैसला लूँगा क्योंकि बहुत हो गया, तारीख पे तारीख पड़ती जा रही है, लोगों की जो उम्मीदें हैं वो टूटती जा रही हैं और जो लोग मेरा जो सब्र का बाँध है वो भी टूटता जा रहा है। मैंने बात किया है, कई वकीलों से भी मैंने बात किया है और अपने सेक्रेटरी से भी हमने बात किया है। मेरे अंदर एक जो वो पावर है जो भूमि प्रबंधन समिति का होता है, उसके तहत मैं कोई भी काम करवाने के लिए सरकारी ज़मीन गांव में अगर है तो उसको मैं खाली करवा सकता हूं। उन्होंने इसका जिक्र किया, उन्होंने कहा है कि इसकी प्रक्रिया में चालू कर चुका हूं और इसमें मैं लोगों से सहयोग मांगूंगा, जो बगल के गांव हैं उन लोगों से भी सहयोग मांगूंगा, गांव के जो लोग हैं मैं एक एक व्यक्ति से सहयोग मांगूंगा। इस हत्यारे का घर गिराना है और एक एक ईंट मैं वहाँ से उखड़वा कर फेंकवा दूंगा और ये मैं पूरे कार्रवाई जो है अपने कायदा कानून से करूंगा, नियम के खिलाफ नहीं जाऊंगा, नियम के विरुद्ध नहीं जाऊंगा, नियम के तहत मैं ये कार्रवाई करूंगा। आज आए, अभी जान लीजिए कि डेट मिल गया है 5 फरवरी को। क्या कुछ बताया गया? उसमें हम अंदर गए तो बात हुई और एक बैठे थे बगल में, लिख पढ़ रहे थे तो उन्हें बुलाए हम कि भैया अभी तक तहसीलदार साहब बैठे नहीं, आज कोर्ट भी चल रही है कि क्या कारण है कि बैठे नहीं। तो कहें कि भैया देखिए हमें नहीं मालूम है क्यों नहीं बैठे, अब डेट मिल गया है 5 फरवरी को। तो हम वहाँ से निकल के आए, जब डेट मिल गया तो समझ लीजिए कि बहुत हमें कष्ट हुआ। अगर आज पहले नंबर पर फाइल मेरी थी तो हम यही सोच रहे थे कि आज हमें कोई न कोई निर्णय मिलेगा, क्योंकि वकील साहब से भी मेरी बात हुई, अन्य वकील लोग भी मिले अधिवक्ता, तो हम कहें कि भैया क्या होगा तो सब कहें कि भैया देखिए आज कोर्ट चल रहा है, आज फाइल देखी जाएगी, चूँकि पहले नंबर पे है। तो हमें पूरा विश्वास था पहले नंबर पे, समझ लीजिए कोई मतलब नहीं निकला अगर तहसीलदार साहब नहीं बैठे। अगर आज बैठ जाते तो हम उनसे मिलते और फेस टू फेस बात भी कुछ करनी थी, उनसे करते पूछते, भाई उच्च अधिकारी हैं, लेकिन उनसे पूछते कि बताइए साहब जी कि इसमें कोई निर्णय होगा कि बस डेट पे डेट ही मिलेगा। चेंबर में भी गए। आज फिर मायूसी आपके हाथ लगी है? ज़रूर, बहुत मायूसी है। हम ही को नहीं, हमारे पूरे देश विदेश प्रदेश पूरे भारत को कह रहे हैं कि सबको ये सुनने पे सब इंतज़ार करते हैं, अपना जो है ड्यूटी छोड़ बैठते हैं, सोचते हैं कि न्याय मिलेगा, क्या होगा, आज न्याय मिलेगा। सुबह से आप आए हुए थे 10 बजे से और बगैर खाए पिए आप निकल जाते हैं तारीख के लिए। आज भी 10 बजे से आए थे और तकरीबन कितने घंटे आपको बैठना पड़ा, इंतज़ार करना पड़ा, उसके बाद जो है आपको तारीख मिल जाती है अगली? देखिए इस समय हम 10:05 पे आए थे और इस समय आप देख लीजिए
1:46 हो गया। समझ लीजिए हमें अब लगभग 4 घंटा हम वहीं तहसीलदार साहब के कोर्ट के सामने वहीं खड़े थे और यही अभी अंदर से बाहर आ रहे हैं। तो यहाँ पे मतलब समझ लीजिए कि 1% का हमें कुछ अथवा मिला नहीं। हम जिस तरह से आस लगा के बैठे थे और वहाँ खड़े थे बाहर कोर्ट के, लेकिन अभी तक यही मिला, क्या मिला कि हमें डेट मिला। अब क्या अगला कदम आपका क्या रहेगा? जिस तरह से तारीख में आपने कहा था कि उसके बाद हम बैठक करेंगे, तो क्या उसके लिए आप कदम आगे बढ़ाएंगे? देखिए हमारी फाइल तैयार हो रही है। ये हम कह रहे हैं कि वो चीज़ अगर तहसीलदार साहब नहीं कर पाएंगे तो हम अपनी समिति बैठक करके सदस्यों को बैठ के अपना ग्राम सभा पूरा लेके अन्य ग्राम सभा को लेके वो एक ईंटा उखड़वा के फेंकवा देंगे। लेकिन कैसे, उसमें नियम से कानून से काम करेंगे हम, ताकि वो कहीं अगर दीवानी जाएं, चाहे कचहरी जाएं और चाहे हाई कोर्ट जाएं, क्योंकि हम अपना जो कानून से चलेंगे तो हम अपनी फाइल तैयार करेंगे। तो चाहे जो करना चाहेंगी, वो सरकारी ज़मीन है, वो फाइल उनके फाइल में हम अपना फाइल पेश करेंगे। महोदय, कोई जज भी बैठेगा तो उस फाइल को जब देखेगा खतौनी में कि वो ग्राम समाज बंजर सरकारी ज़मीन है, तो इनकी फाइल हर जगह फेल हो जाएगी। अच्छा, सारे साक्ष्य जो है उसके खिलाफ हैं, बंजर ज़मीन पे है, बंजर ज़मीन, उसके बाद भी जो है अभी तक सिर्फ तारीख मिल रही है। देखिए, हम तो तहसीलदार साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देंगे कि जना इतना हमें तारीख दे दिए कि हम खुद परेशान हो गए हैं। कि हम समझ लीजिए कि अब पूरा देश विदेश भी उनको कमेंट में भी आप पढ़ते होंगे किस तरीके से धन्यवाद देते हैं। उन्हें चाहिए कि अगर नहीं कर पा रहे हैं तो एक डेट पे, अगली डेट 5 को पड़ी है ना, हमारी बात अगर वो मोबाइल उठा के अपना देखेंगे तो केयर करें हमारी बातों को। अगर 5 तारीख को बैठ रहे हैं तो सीधा सीधा कह दें कि हमारे बस की नहीं है, हम नहीं कुछ कर पाएंगे इसमें, न उसका मकान गिरा पाएंगे। तो जो हम अपना प्रक्रिया चालू किए हैं, हम अपना प्रक्रिया से उसको गिरवाएंगे और कानून से गिरवाएंगे, न कि हमें ज़बरदस्ती नहीं करना है। हमें नियम के पालन करते हुए काम करना है। जितनी मेरी है उसमें अथवा ग्राम सभा में और सरकारी ज़मीन में वही हिसाब से हमें करना है और पक्का एकदम होगा, वो तय है। अगर ऐसा प्रधान जिस तरह से उन्होंने बताया है वो काफ़ी परेशान हो गए थे। हालांकि इस नियम के तहत क्या लालता का घर गिराया जा सकता है, जिस हिसाब से प्रधान ने बताया है, इस पर भी हम किसी एक्सपर्ट से बात करेंगे, किसी अधिवक्ता से बात करेंगे। क्या ऐसा हो सकता है कि भूमि प्रबंधन समिति के तहत ग्राम प्रधान जो है किसी का घर गिरा सकता है जो सरकारी ज़मीन में बना हो? तो ये तमाम ऐसे फैसले, लेकिन प्रधान ने जो कुछ कहा है उससे कहीं ना कहीं अंदेशा होता है कि प्रधान अब तक जो उम्मीद लेकर के कोर्ट आ रहे थे, तहसीलदार कोर्ट में फैसला ये सुनने के लिए कि अनुराग के जो हत्यारे हैं उनके घरों पर बुलडोज़र का आदेश तहसीलदार कोर्ट से हो जाएगा, और वो नहीं हो पा रहा है। कारण क्या है? आज कोई प्रस्ताव भी नहीं आया। तहसीलदार जो है तहसील में मौजूद भी थे, अपने चैम्बर में बैठे थे, लेकिन कोर्ट में नहीं बैठे, कोर्ट नहीं चली, जिसकी वजह से आज एक बार फिर से अनुराग यादव केस में तारीख लग गई है। तो प्रधान कहीं ना कहीं झल्ला चुके हैं। उन्होंने कहा कि हमारे पास बहुत सारे फ़ोन आते हैं, लोग यही पूछते हैं भैया आज तारीख है, आज की तारीख पे क्या कुछ होना है या क्या कुछ हुआ। मैं शाम तक लोगों को जवाब देते देते थक जाता हूँ, और जब मुझे ये कहना पड़ता है कि आज भी तारीख लग गई तो मेरा मन हीन हो जाता है। तो ग्राम प्रधान अगर अपने पावर का इस्तेमाल करते हैं तो क्या वो घर गिरा ले जाएंगे? ये भी एक बड़ा सवाल है। इस सवाल का मैं जवाब अपने किसी एक्सपर्ट से पूछूंगा, जो एक्सपर्ट अधिवक्ता होते हैं, जो भूमि की सरकारी ज़मीनों के अच्छे जानकार होते हैं, जो ज़मीनों के जानकार होते हैं, उनसे हम संपर्क करने का प्रयास करेंगे और ये जानने का प्रयास करेंगे क्या इस तरह से भी किया जा सकता है। तो ग्राम प्रधान अब कहीं ना कहीं वो मायूस हो चुके हैं। उन्होंने ये कहा है कि मैं गांव के लोग हैं मैं उनसे बात करूंगा, गांव के जो बगल के गांव हैं मैं उन लोगों से बात करूंगा, नेताओं से बात करूंगा, और जो ज़मीन के अच्छे जानकार मैं उनसे बात करते हुए इस पूरे केस में फैसला लेने के मूड में हूं। क्योंकि अब मैं नहीं चाहता कि तारीख पे तारीख मिले और लोगों का जो उम्मीद है वो टूटता जाता है। तो ग्राम प्रधान ने जिसका जिक्र किया है, क्या वो उस तरह से कार्रवाई हो पाएगी,
ये भी अभी भविष्य के गर्भ में है, लेकिन उन्होंने ये भी साफ तौर से कहा है कि जो मैं कार्रवाई करूँगा वो अपनी हद में रहकर करूँगा, कानूनी प्रक्रिया से करूँगा, जिससे कोई मेरे ऊपर उंगली ना उठा सके। क्योंकि भूमि प्रबंधन समिति के तहत तो गांव में खुली बैठक कराएंगे, गांव के लोगों का सहयोग मांगेंगे और गांव के जो लोग हैं वो सिग्नेचर करेंगे और एक उस पर जो है एक जो होता है कार्रवाई बनती है, जिसे सेक्रेटरी के सामने बनाई जाती है, प्रस्ताव बनता है। प्रस्ताव जो है उस पर सारे गांव के लोग दस्तखत करते हैं और किस काम को वहाँ पे कराना है, कौन सी ज़मीन खाली कराना है, उसके तहत ग्राम प्रधान खाली करा सकते हैं। उन्होंने कहा कि मैं नियम कानून से इस कार्रवाई को करता हूँ तो लालता जो है किसी भी कोर्ट में नहीं जा पाएगा, चाहे वो दीवानी हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, उच्च न्यायालय हो, किसी भी कोर्ट में उसको शरण नहीं मिलेगी। तो मैं पूरे जो है प्रशासन का सहयोग लेकर प्रशासन के साथ मिल करके और जो कार्रवाई होनी चाहिए उस कार्रवाई को मैं करूँगा।